भाई ये रहा जीप का इंजन, ठीक है। जीप जो मैं इसका फुल पूरा दिखा दूँ, इसका इस तरह इस इंजन पूरा फुल लोकेशन दिखाऊँ तो भाई इसका देखो अपर आर्म खोलने के लिए, इसका सस्पेंशन खोलने के मेरे भाई देखो ये जितनी भी इलेक्ट्रिकल वायर होती हैं, जब मैं ठाकुर लगाए ठाकुर, तो इसका सस्पेंशन खोलने के मेरे भाई बता दूँ, ये पूरा जितना है ना फ्यूज बॉक्स ECM को वायरिंग पूरा खोलना पड़ेगा, ठीक है, सस्पेंशन के लिए। अब देखो ऐसे काम होती है, न्यूर के काम होती है मेरे भाई, जैसे ठाकुर न्यूर काम कर रहा है ना, ऐसे ही न्यूर का काम होगा, ठीक है। तो वो अदर साइड ऐसे ही बोल्ट है, जैसे कि बता दें 18 नंबर है, ठीक है। इन गाड़ियों में 18 नंबर बोल्ट आता है, ठीक है। 18, 13, 10 नंबर, 21 आता है, इस तरह आता है, 24 आता है। फिलहाल ठाकुर सस्पेंशन खोल रहा है। जो हम लोग अपर आर्म खोलना है मेरे भाई, ये अपर आर्म है ना, ये इसी को खोलने के लिए, ठीक है। ये अपर आर्म खोल रही है, इसको खोलने के लिए मेरे भाई पूरा वो ऊपर से ये पूरा बिखारा गया है, इसका पूरा मियाँ काम होगा, ठीक है। इसमें सस्पेंशन में बहुत साउंड आ रही है। तो हेलो दोस्त, नमस्कार, मेरा नाम विशाल शर्मा, स्वागत सबको विशाल कार मैकेनिक में। मैं हूँ गोरखपुर इंडिया से। भाई इस वीडियो में दिखा रहा हूँ जीप का इंजन, ठीक है। जीप का कैसे इसका सस्पेंशन काम होता है, क्या क्या प्रॉब्लम होती है, तो क्यों ऐसे चेंज किया जाता है। तो प्रॉब्लम है, मैं बता दूं भाई, प्रॉब्लम यही है, इसका साउंड बहुत आ रही है, ठीक है। और अपर आर्म पूरा ख़राब हो चुका है, पूरा सस्पेंशन काम हुआ है, जो मैं दिखा दूं। ये लोअर आर्म है, ये लोअर आर्म है, इधर माउंटिंग है, इधर भी माउंटिंग है, ठीक है। इंजन माउंटिंग है ये। अब बता दूं कि माउंटिंग भी चेंज हुआ है, इसका साउंड बहुत ज़बरदस्त था, साउंड करती थी मेरे भाई, कहीं भी अप डाउन जब ब्रेकर लगती थी तो साउंड बहुत ही करता था। ब्रेक लगाने पर इसका इंजन आगे जाएगा, रिवर्स लगाएंगे ना मेरे भाई, रिवर्स, इसका इंजन पीछे की तरफ बहुत तेज़ी करेगा, तो उस टाइम ये गियर माउंट इंजन माउंट पूरा खलास होने के कारण ऐसे ये सिस्टम ये प्रॉब्लम करता है। तो फिलहाल मैं दिखा दूँ अपर आर्म का अदर साइड खुल देखिए, देखो ये न्यू वाला आ गया है, तो अदर साइड चेंज हुआ है, देखो मेरे भाई, देखो रहे हो, ये देख रहे हो ना, मैं अभी हाथ से नहीं किया हूँ, देखो थोड़ा सा खाली ऐसे कर रहा हूँ, दिखाई दे रहा है, देख लो। तो ये अपर आर्म ख़राब हो चुका है। मैं इसका लोअर आर्म दिखा दूँ, माउंटिंग है तो उसी तरह ख़राब है मेरे भाई, जो फिलहाल दिखा दूँ माउंटिंग, देख रहे हो, ये माउंटिंग सब ऑयल वाली होती है, ठीक है। फिलहाल मैं इधर से दिखा दूँ, देख रहे हो, जो बीच वाली गाड़ी देख रही हो ना भाई, ये वाला सिस्टम, ये वाला, ये देख रहे हो ना, ये सब टूट गई है। इस बड़े वाले भी दिखा दूँ, देखो ये बड़े वाला साइड निकल चुका है। तो मैं भाई बता दूँ आप लोग को, इन सस्पेंशन में ना ये बहुत बूस्ट चेंज हो जाता है, ठीक है। फिलहाल बूस्ट चेंज हो जाता है, ठीक है। इन गाड़ियों में बूस्ट चेंज हो जाता है, बूस्ट आता है आराम से, इजीली सिस्टम में रहता है। कस्टमर ने पूरा सस्पेंशन पूरा लोअर आर्म अपर आर्म पूरा कंप्लीट मंगाया है भाई, तो पूरा कंप्लीट लगा के गाड़ी को मियाँ कर देंगे। और ऐसे ही जर्मनी, इटालियन और ब्रिटिश गाड़ी का मैकेनिक का वीडियो देखना है, इस चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ में बेल आइकन दबा लो, कोई भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और कमेंट जरूर करना वीडियो कैसा है मेरे भाई, ठीक है। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, आज का वीडियो इतना ही।